अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे कस्टमाइज़ दुआ मैग्नेट्स हैं। अभी हमसे कस्टमर ने काफ़ी सारी दुआएं करवाई हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं मुख्तलिफ़ दुआएं हैं इसके अंदर। ये कस्टमाइज़ फ्रिज मैग्नेट्स आप इजीली अपने फ्रिज पे लगा सकते हैं और ये बहुत अच्छा रिमाइंडर रहता है कि अलग अलग दुआओं के मैग्नेट्स हैं। आई कैचिंग भी होता है, बहुत अपीलिंग लगता है और दुआ याद करना बहुत आसान होता है। चलते फिरते इंसान देखता है और उसको रिपीट करके याद करता है।